ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି କି ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତୁମମାନଙ୍କୁ ଯାହା ସବୁ ଶିଖାଯାଇଥିଲା ତୁମର ମନେ ଥିବ ଏବଂ ତାହାର ବ୍ୟବହାର ତୁମେ ଆବଶ୍ୟକ ସମୟରେ କରିପାରିବ। ଆସ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମମାନଙ୍କୁ ଯାହା ସବୁ ଶିଖାଯାଇଥିଲା ତୁମେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ ଏବଂ କିଛି ନୂଆ ମଧ୍ୟ ଶିଖିବ। ଯେମିତିକି ତୁମେମାନେ ଜାଣିଛ, ସପ୍ତାହର ପ୍ରଥମ କ୍ଲାସ୍ରେ କିଛି ନୂଆ ଶିଖିଥାଅ ଏବଂ ତା ପର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିଥାଅ। ତୁମେମାନେ ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯାହା ସବୁ ଶିଖିଲ ତାହା ସ୍ପ୍ରେଡ୍‌ଶୀଟ୍‌ର ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାଗ ଅଟେ ଏବଂ ଭବିଷ୍ୟତରେ ତୁମେ ତୁମର ଅଫିସ୍ କାମ ପାଇଁ ଏହାର ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ, ଯାହାକି ତୁମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ଦରକାରୀ ହେବ। ଆସ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଆମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ କ'ଣ ସବୁ ଶିଖିଥିଲେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିନେବା। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଦୁଇଟି କିମ୍ବା ଅଧିକ ଚିତ୍ରକୁ ଏକା ସହିତ କେମିତି ସିଲେକ୍ଟ କରାଯାଇପାରିବ? ଦୁଇଟି କିମ୍ବା ଅଧିକ ଚିତ୍ରକୁ ଏକା ସହିତ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମକୁ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁକୁ ଯିବାକୁ ହେବ ଏବଂ ଗ୍ରୁପ୍ ଅପ୍ସନ୍‌କୁ କ୍ଲିକ୍ କରିବାକୁ ହେବ ଏବଂ ଏହି ଚିତ୍ରଗୁଡ଼ିକୁ ଗ୍ରୁପ୍ କରିବା ପାଇଁ ହେବ। ତାପରେ ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ଚିତ୍ରକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବ, ପୁରା ଗ୍ରୁପ୍‌ର ଚିତ୍ରଗୁଡ଼ିକ ସିଲେକ୍ଟ ହୋଇଯିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡ୍‌ଶୀଟ୍‌ରେ ସବ୍‌ସ୍କ୍ରିପ୍ଟ ଏବଂ ସୁପର୍ ସ୍କ୍ରିପ୍ଟକୁ ତୁମେ କେମିତି ଇନସର୍ଟ କରିବ? ଏହା କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ପ୍ରଥମେ ତୁମକୁ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁକୁ ଯିବା ପାଇଁ ହେବ ଏବଂ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବା ପାଇଁ ହେବ ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ ଫଣ୍ଟ ସାଇଜ୍ ଅପ୍ସନ୍‌ର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ସବ୍‌ସ୍କ୍ରିପ୍ଟ ଏବଂ ସୁପର୍ ସ୍କ୍ରିପ୍ଟ ସିଲେକ୍ଟ କରିପାରିବ ଏବଂ ତାହାକୁ ତୁମର ଟେକ୍ସଟରେ ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଲିଙ୍କ ଟୁ ଏକ୍ସଟର୍ନାଲ ଅପ୍ସନ୍‌ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ? ଲିଙ୍କ ଟୁ ଏକ୍ସଟର୍ନାଲ ଅପ୍ସନ୍‌ର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ଯେକୌଣସି ସିଟ୍‌ରେ ଥିବା ରେଞ୍ଜକୁ ଲିଙ୍କ କରିପାରିବ ଏବଂ ତାହାକୁ ସିଟ୍‌ରେ ଇନସର୍ଟ କରିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଫ୍ଲିପ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? ଫ୍ଲିପ୍ ଅପ୍ସନ୍‌ର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ଅବଜେକ୍ଟ ଗୁଡ଼ିକୁ ରୋଟେଟ୍ କରିପାରିବ। ଏହା ଦୁଇ ପ୍ରକାରର ଅଟେ, ହରାଇଜଣ୍ଟାଲ କିମ୍ବା ଭର୍ଟିକାଲ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ସମ୍ ଇଫ୍ ଏବଂ ସମ୍ ଇଫ୍ସ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ ଅଟେ? ଯେତେବେଳେ ଦିଆଯାଇଥିବା କୌଣସି ଡାଟାରୁ କୌଣସି ଗୋଟିଏ କଣ୍ଡିସନ୍ ଦ୍ୱାରା ତାହାର ଟୋଟାଲ କିମ୍ବା ସମ୍ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ଚାହିଁବ, ତୁମେ ସମ୍ ଇଫ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ଦୁଇଟି କିମ୍ବା ଦୁଇଟିରୁ ଅଧିକ କଣ୍ଡିସନ୍ ଅନୁସାରେ ଦିଆଯାଇଥିବା କୌଣସି ଡାଟାରୁ ସମ୍ କିମ୍ବା ଟୋଟାଲ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ, ତୁମେ ସମ୍ ଇଫ୍ସ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ କାଉଣ୍ଟ ଇଫ୍ ଏବଂ କାଉଣ୍ଟ ଇଫ୍ସ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ? ଯେତେବେଳେ ତୁମେ କିଛି ଡାଟାରୁ ଗୋଟିଏ କଣ୍ଡିସନ୍‌କୁ ବ୍ୟବହାର କରି ଗୋଟିଏ ର କିମ୍ବା କଲମ୍‌ରୁ କାଉଣ୍ଟ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ, ତୁମେ କାଉଣ୍ଟ ଇଫ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଯେତେବେଳେ ତୁମେ କିଛି ଡାଟାର ଗୋଟିଏ ର କିମ୍ବା କଲମ୍‌ରୁ ଦୁଇଟି କିମ୍ବା ଦୁଇଟିରୁ ଅଧିକ କଣ୍ଡିସନ୍‌କୁ ବ୍ୟବହାର କରି କାଉଣ୍ଟ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ, ତୁମେ କାଉଣ୍ଟ ଇଫ୍ସ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ତୁମର ଡାଟାରୁ ଲାର୍ଜେଷ୍ଟ ଏବଂ ସ୍ମଲେଷ୍ଟ ଭ୍ୟାଲୁକୁ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ କେଉଁ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ? ଲାର୍ଜେଷ୍ଟ ଭ୍ୟାଲୁ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଲାର୍ଜ ବ୍ରେକେଟ୍ ଆରମ୍ଭ ନମ୍ବର ଲିଷ୍ଟ
सेमिकलन एन ब्रेकेट क्लोज एही फॉर्मूला रा व्यवहार करिवो एवं स्मॉलेस्ट वैल्यू बाहर करिया पई तुमे इज इक्वल टू स्मॉल ब्रेकेट आरंभ नंबर लिस्ट सेमिकलन एन ब्रेकेट क्लोज फॉर्मूला रा व्यवहार करिवो कोन तुमे कहि परिवो मैच फॉर्मूला रा व्यवहार काहे की करा जाय मैच फॉर्मूला रा व्यवहार करी तुमे तुमरा सीट रु जे कोनसी डाटा वैल्यू को दिया जैतिबा गटिए वैल्यू सह मैच करि परिवो एहा पई तुमे जेउ फॉर्मूला रा व्यवहार करिवो ता हेउची इज इक्वल टू मैच ब्रैकेट आरंभ सर्च क्राइटेरिया सेमीकोलन लुकअप एरे सेमीकोलन टाइप ब्रैकेट क्लोज वर्तमान तुमे तुम्हारा कंप्यूटर को ऑन करो एवं तुमको कुहा जायतिबा जे कोनसी गटिए माध्यम रे तुम्हारा फाइल को ओपन करो आसो वर्तमान आजिरो क्लास आरंभ करिबा आजिरो क्लास रे तुमे पूर्व क्लास रे सिखिथिबा व्यू मेनू इंसर्ट मेनू एवं किछि फॉर्मूला रो अभ्यास करिवो वर्तमान तुमे स्प्रेडशीट रे किछि डाटा को तयारी करो किंबा आगरे दिया जेथिबा भळे तुमार शीट रे डाटा को टाइप करो वर्तमान तुमे समस्ते पूर्व क्लास रे सिखा जायतिबा फॉर्मूला गुडी को गटिए परे गटिए अभ्यास करिवो वर्तमान आमे मैच फॉर्मूला रा व्यवहार करिबा एथि पई एठारे प्रथमे आईडी टाइप करो एवं एठारे पोजीशन टाइप करो जेउ भळी वीडियो रे देखा जायछि एवं एठारे जेउ आईडी को तुमे खोजिया पई चाहौछ एठारे ता टाइप करि परिबो जेउ भळी वर्तमान एठारे हम टाइप कराइछि 344 एवं एहार पोजीशन पाइया पई आमे मैच फॉर्मूला रा व्यवहार करिबा एथि पई प्रथमे समान चिन्ह दियो टाइप करो मैच ब्रैकेट आरंभ करो एवं सर्च क्राइटेरिया रे आमे इठारे 344 को सिलेक्ट करो तापर सेमी कॉलन दियो तापर लुकअप एरिया रे आईडी कॉलम रे थिबा सब डाटा गुडी को सिलेक्ट करो तापर सेमी कॉलन दियो तापर सटीक पोजीशन पई टाइप रे 0 एंटर करो तापर ब्रैकेट को क्लोज करो तापर गोटे थरो एंटर बटन को प्रेस करो तुमे देखि परिबो 344 टी तृतीय पोजीशन ले अछि बिली इठारे आसीछि एवं तुमे ताक मध्ये चेक करि परिबो ए परिभा परे तुमे मैच फार्मूला को व्यवहार करि परिबो वर्तमान तुमे तुमरो डाटा रो जे कोनसी गोटे नाम अनुसारे किपरि टोटल बाहर करिबो देखाओ जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो वर्तमान सम इफ फार्मूला पई प्रथमे इठार गोटे नाम को सिलेक्ट करो ताकू कॉपी करी इठार पेस्ट करो जों भले इठार आकाश नाम को करा जाई छी ता परे एही नाम रे केतोटी नाम अछि एवं ताकू सम करी तार वैल्यू को बाहर करिबा सम इफ फार्मूला द्वारा एथि पई प्रथमे समान चिन्ह दियो तापर टाइप करो सम इफ तापर ब्रैकेट आरंभ करो तापर रेंज रे इठारे नेम कॉलम रे थिबा नाम गुड़ी को सिलेक्ट करो जेमोले वीडियो रे देखा जाई छी तापर सेमी कॉलन दियो एवं क्राइटेरिया रे आकाश नाम खोजिया पई चाहू छु तेनु आकाश को सिलेक्ट करो इठारे तापर सेमी कॉलन दियो एबे सम रेंज रे गुरगांव लोकेशन को सिलेक्ट करो गुरगांव कॉलम रे थिबा डाटा गुड़ी को तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गटे थरो एंटर बटन को दबाओ तुमे देखि परिबो एठारे तुम डाटा रे तीनोटी जगह रे आकाश रो नाम अछि एवं एही तीनोटी नाम पई जे गुड़गांव लोकेशन रे वैल्यू रही छि तहार सम रो वैल्यू एठारे आसी छि 4000 4505 एवं 4501 जहार सम रो वैल्यू एठारे आसी छि एही परि भाबरे तुमे सम इफ फार्मूला को
ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେକୌଣସି ନାମକୁ ବ୍ୟବହାର କର ଏବଂ ତାହା ଅନୁସାରେ ଏଭରେଜ କେମିତି ବାହାର କରିବ ଦେଖାଅ। ଯଦି ତୁମକୁ ଏଭରେଜ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ସେଥିରୁ ଶିଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମ ଡାଟାରେ କୌଣସି ଗୋଟିଏ ନାମର ଏଭରେଜ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଏଠାରେ ଗୋଟିଏ ନାମକୁ କପି କର ଏବଂ ଏଠାରେ ପେଷ୍ଟ କର। ଯେଉଁଭଳି ଏଠାରେ ଆକାଶର ନାମକୁ ଅଣାଯାଇଛି କିମ୍ବା ତୁମେ ଟାଇପ୍ କରିପାରିବ ଏବଂ ଏଠାରେ ଏଭରେଜ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଏଠାରେ ପ୍ରଥମେ ଏଭରେଜ ଟାଇପ୍ କର ଟାଇଟେଲ ହିସାବରେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆକାଶ ନାମଟି ତୁମର ଡାଟାରେ କେତେ ଥର ଅଛି ଏବଂ ତାହା ପାଇଁ ଥିବା ଭ୍ୟାଲୁର ଏଭରେଜ ଏଇଠାରେ ତୁମେ ବାହାର କରିବ ଏବଂ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମର ଡାଟାରେ ତିନି ଥର ଅଛି ଆକାଶର ନାମ। ଏବଂ ଏହି ଏଇଠାରେ ତୁମେ ଫର୍ମୁଲା ପାଇଁ ତୁମେ ଏଠାରେ ପ୍ରଥମେ ସମାନ ଚିହ୍ନ ଦିଅ, ତାପରେ ଟାଇପ୍ କର ଏଭରେଜ ଇଫ୍, ବ୍ରେକେଟ୍ ଆରମ୍ଭ କର। ରେଞ୍ଜ ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ନେମ୍ କଲମରେ ଥିବା ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର, ତାପରେ ସେମିକଲନ୍ ଦିଅ ଏବଂ କ୍ରାଇଟେରିଆ ହିସାବରେ ଏଠାରେ ଆକାଶକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର, କାରଣ ଆକାଶ ଭ୍ୟାଲୁର ଆକାଶ ନାମର ଏଭରେଜ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଯାଉଛୁ। ତାପରେ ସେମିକଲନ୍ ଦିଅ ଏବଂ ଏଭରେଜ ରେଞ୍ଜରେ ଏଇଠାରେ ଗୁରଗାଓଁ କଲମରେ ଥିବା ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର, ତାପରେ ବ୍ରେକେଟକୁ କ୍ଲୋଜ୍ କର ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଥର ଏଣ୍ଟର ବଟନ୍ ଦବାଅ। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏଇଠାରେ ତିନୋଟି ଭ୍ୟାଲୁର ଏଭରେଜ ଆସିଯାଇଛି, ଯେହେତୁ ଆକାଶ ତିନୋଟି ଜାଗାରେ ଅଛି ତେଣୁ ଏହି ତିନୋଟି ଭ୍ୟାଲୁର ଏଭରେଜ ଏଇଠାରେ ଆସିଯାଇଛି। ଏହିପରି ତୁମେ ଏଭରେଜ ଇଫ୍ ଫର୍ମୁଲାକୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ତୁମର ଡାଟାରେ କୌଣସି ଗୋଟିଏ ନାମ କେତେ ଥର ଅଛି କିପରି କାଉଣ୍ଟ କରିବ ଦେଖାଅ। ଯଦି ତୁମକୁ ଏହା କରିବା ପାଇଁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖି ଶିଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ କୌଣସି ନାମ ତୁମର ଡାଟାରେ କେତେ ଥର ଅଛି ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ନେମ୍ କଲମରେ ପ୍ରଥମ ପାଞ୍ଚଟି ନାମକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ତାହାକୁ କପି କରି ଏଠାରେ ପେଷ୍ଟ କର। ଏବେ ଏହି ନାମ ଗୁଡ଼ିକ ତୁମର ଡାଟାରେ କେତେ ଥର ଅଛି ପାଇବା ପାଇଁ ଆମେ ଏଠାରେ କାଉଣ୍ଟ ଇଫ୍ ଫର୍ମୁଲାକୁ ବ୍ୟବହାର କରିବା। ତେଣୁ ଏଠାରେ ପ୍ରଥମେ ଫର୍ମୁଲା ପାଇଁ ସମାନ ଚିହ୍ନ ଦିଅ, ତାପରେ ଟାଇପ୍ କର କାଉଣ୍ଟ ଇଫ୍, ତାପରେ ବ୍ରେକେଟକୁ ଆରମ୍ଭ କର ଏବଂ ରେଞ୍ଜ ହିସାବରେ ତୁମେ ଏଠାରେ ନେମ୍ କଲମରେ ଥିବା ସବୁ ନାମ ଗୁଡ଼ିକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର, ତାପରେ ସେମିକଲନ୍ ଦିଅ ଏବଂ କ୍ରାଇଟେରିଆ ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଆକାଶ ନାମଟିକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର, ତାପରେ ବ୍ରେକେଟକୁ କ୍ଲୋଜ୍ କର ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଥର ଏଣ୍ଟର ବଟନକୁ ଦବାଅ। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏଠାରେ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ତିନି ଆସିଲା, କାରଣ ତୁମ ଡାଟାରେ ଆକାଶ ତିନି ଥର ଅଛି। ସେହିପରି ଅନ୍ୟ ନାମ ଗୁଡ଼ିକର ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ଏହି ସେଲ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ଏଇଠାରେ ବ୍ଲାକ୍ ଡଟ୍ ପାଖରେ ଡବଲ କ୍ଲିକ୍ କର, କିମ୍ବା ତୁମେ କର୍ସର ବାମ ପାଖ ବଟନକୁ ଦବାଇ ରଖି ତଳକୁ ଟାଣିପାରିବ। ଏହିପରି ଭାବରେ ତୁମେ କାଉଣ୍ଟ ଇଫ୍ ଫର୍ମୁଲାକୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ଏବେ ତୁମେ ତୁମର ଡାଟାରୁ ଯେକୌଣସି ଜଣଙ୍କର ଏଭରେଜ କିପରି ବାହାର କରିବ ଦେଖାଅ, ଯାହାର ନାମ ଏବଂ ଆଇ ଡି ସମାନ ଅଟେ। ଯଦି ତୁମକୁ ଏଭରେଜ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖି ଏହାକୁ କିପରି କରାଯାଏ ଶିଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଦୁଇଟି କଣ୍ଡିସନ ଦେଇ, ଯାହାକି ସମାନ ନାମ ଏବଂ ସମାନ ଆଇଡିରେ ଏଭରେଜ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ, ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ଏଠାରେ ସମାନ ଚିହ୍ନ ଦିଅ, ଏଥିପାଇଁ ଆମେ ଏଭରେଜ ଇପ୍ସ ଫର୍ମୁଲାକୁ ବ୍ୟବହାର କରିବା। ଏଥିପାଇଁ ସମାନ ଚିହ୍ନ ଦିଅ, ତାପରେ ଟାଇପ୍ କର ଏଭରେଜ ଇପ୍ସ, ତାପରେ ବ୍ରେକେଟକୁ ଆରମ୍ଭ କର। ଏବେ ଏଠାରେ ଏଭରେଜ ରେଞ୍ଜରେ ପ୍ରଥମେ
तुम्हें टोटल कलम डाटा गुड़ी को सिलेक्ट कर तापरे सेमी कलन दियो एवं इठारे रेंज वन रे तुम्हें नेम कलम डाटा गुड़ी को सिलेक्ट कर तापरे सेमी कलन दियो एवं क्राइटेरिया वन रे इठारे जेउ नाम तुम्हें खोजिया पई चाहुछ जो नाम एवरेज बाहर करने चाहू ताक सिलेक्ट कर जो भाई इठारे आकाश को सिलेक्ट कर सेमी कलन दियो तापरे रेंज टू रे आईडी इठारे आईडी कलम डाटा गुड़ी को सिलेक्ट कर तापरे सेमी कलन दियो तापरे क्राइटेरिया टू हिसाब रे समान आईडी पाई इठारे आकाश पाखरे थिबा आईडी वन टू थ्री या को सिलेक्ट कर तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि परिबो इठारे गोटे एवरेज वैल्यू आसिला तुम्हें देखि परिबो तुम्हार डाटा रे प्रथम एवं शेषरे थिबा आकाश नाम समान आईडी रही एवं एथिरे थिबा दुईटी टोटल वैल्यूर एवरेज एठारे आसी एहिपरी भावरे तुम्हें एवरेज इफ्स फॉर्मूला को व्यवहार करि परिबो। वर्तमान तुम्हें समस्ते जेकोनसी कलम रे डेट ऑफ बर्थ इनसर्ट कर एवं एही गुडीक पई संडे एसयूएन मंडे एमओएन इत्यादि फॉर्मेट रे डेज को व्यवहार कर। आस वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं एहा को किपरि कैलकुलेट करा जाए ताहा देखिबा। वर्तमान कौन से डेट ऑफ बर्थ रो डे को बाहर करिवा पई एठार आमे टेक्स्ट फॉर्मूला को व्यवहार करिवा एथि पई प्रथमे एठारे हेडिंग हिसाब रे इठे टाइप कर डेज नेम एवं डेट ऑफ बर्थ गुड़िक केउ दिन आसुछि ता इठे बाहर करिबा इति पई फॉर्मूला पई प्रथमे समान चिन्ह दियो तापर टाइप कर टेक्स्ट ब्रैकेट आरंभ कर एवं नंबर इठे डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर जो भाई प्रथम डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कराई सेमी कलन दियो तापरे डबल इनवर्टेड कमा आरंभ कर एवं ये टाइप कर डी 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 चारोटी डी दियो डबल इनवर्टेड कमा शेष कर तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर एवं तापरे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ एटार थिबा डेट ऑफ बर्थ मंडे रे आसुछि एबे अन्य डेट ऑफ बर्थ गुड़िकर बाहर करने वैल्यू यार तुम कर्सर को रखी डबल क्लिक कर कि तुम यहाँ तल को टाणी पार बाम बटन को दबाई रखी यहाँ अन्य डेट ऑफ बर्थ गुड़िकर डेज नेम यार आसीजीपर भाव में तुम्हें टेक्स्ट फॉर्मूला को व्यवहार करपर। वर्तमान तुम्हें समस्ते तुम डाटा रु लार्जेस्ट एवं स्मॉलेस्ट वैल्यू केमिति बाहर करिबो देखाओ। जदि तुमको यही वैल्यू गुड़ी को बाहर करने कि असुविधा तबे यही वीडियो को देखो एवं यह किपरि करा जाए देखो। वर्तमान लार्जेस्ट एवं स्मॉलेस्ट वैल्यू बाहर करने प्रथमे तुम्हें इठारे रैंक टाइप कर एवं रैंक रे वन टू थ्री फोर फाइव एबल टाइप कर जहाद्वारा आम फास्ट लार्जेस्ट वैल्यू सेकेंड लार्जेस्ट वैल्यू थर्ड लार्जेस्ट वैल्यू बाहर करी से भली फास्ट लार्जेस्ट वैल्यू बाहर करने मैक्सिमम फॉर्मूला व्यवहार करवा इठार प्रथम मैक्स टाइप कर तापर इटार टोटल वैल्यू रूठार मैक्सिमम प्रथम सामान चिन्ह दिवर मैक्स टाइप कर तापर ब्रैकेट को आरंभ कर एवं नंबर वन रे इठारे टोटल कॉलम को सिलेक्ट करो
तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपार सबुठ बड़ संख्या यार आसी प्रथम लार्जेस्ट भैल्यू एवं द्वितीय लार्जेस्ट भैल्यू पर प्रथम समान चिन्ह दि आम लार्ज फॉर्मूला को व्यवहार करवा टाइप कर लार्ज ब्रैकेट आरंभ कर तापर यठार टोटल कॉलम को सिलेक्ट कर तापर सेमी कॉलम दियो दुई को सिलेक्ट कर तापर ब्रैकेट क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपार यार सेकेंड लार्ज भैल्यू आसी से भाई यार तुम कर्सर रखी तल को टाण कि डबल क्लिक कर यहाँ थर्ड लार्जेस्ट भैल्यू फोर्थ लार्जेस्ट भैल्यू एवं फिफ्थ लार्जेस्ट भैल्यू यठार आसीजपर यार स्मलेस्ट भैल्यू पर प्रथम आम मिनिमम फॉर्मूला व्यवहार करवा एठार मीन टाइप कर एवं फॉर्मूला पर समान चिन्ह दियो टाइप कर मीन ब्रैकेट आरंभ कर एवं टोटल कॉलम रे थिबा डाटा गुड़ी को सिलेक्ट कर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। एठार प्रथम स्मॉलेस्ट वैल्यू आसीजिबो एवं द्वितीय स्मॉलेस्ट वैल्यू पई एठार हमें स्मॉल फॉर्मूला को व्यवहार करवा एथिपई समान चिन्ह दियो स्मॉल टाइप कर ब्रैकेट आरंभ कर एवं डाटा हिसाब से इठारे टोटल कॉलम रे थिबा डाटा गुड़ी को सिलेक्ट कर तापर सेमी कॉलम दियो तापर रैंक पई इठारे दुई को सिलेक्ट कर सेकेंड स्मॉलेस्ट वैल्यू बाहर करने को जाऊँ तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। ये सेकेंड स्मॉलेस्ट वैल्यू आसीजिबो एवं यठार तुम कर्सर को रखी डबल क्लिक कर यहाँ थर्ड स्मॉलेस्ट वैल्यू फोर्थ स्मॉलेस्ट वैल्यू एवं फिफ्थ स्मॉलेस्ट वैल्यू आसीजिबो। एहिपर भाव में तुम्हें स्मॉल एवं लार्ज फॉर्मूला को व्यवहार करपर तापरें तुम्हें तुम डाटा रु टोटल किपरि बाहर कर देखाओ जहाँ आईडी एवं नाम समान अटे। जदि तुमको सम पाइबापी किसी असुविधा होबे यही वीडियो को देख एवं यहाँ किपरि करा जाए देख। वर्तमान आमे सम इप्स फॉर्मूला को व्यवहार करी समान नाम एवं समान आईडी थिबा भैल्यू को मिसाई तार मिशाण फल बाहर करवा एथिपाई प्रथम तुम्हें टाइप कर सम इप्स एवं तार फॉर्मूला पाई इठार प्रथम समान चिन्ह दियो तापर टाइप कर सम इप्स तापर ब्रैकेट को आरंभ कर एवं सम रेंज हिसाब से इठार टोटल कॉलम रे थिबा डाटा को सिलेक्ट कर तापर सेमी कॉलम दियो तापर रेंज वन इठार नेम कॉलम रे थिबा डाटा गुड़ को सिलेक्ट कर नाम गुड़ी को तापर सेमी कॉलम दियो एवं क्राइटेरिया वन पे तुम्हें इठारे जो नाम को सिलेक्ट करने चाहछ ताको सिलेक्ट कर जो भाई आकाश को सिलेक्ट करा जाए तापरे सेमी कॉलम दियो तापरे रेंज टू को सिलेक्ट कर अर्थात इठारे आईडी कॉलम को सिलेक्ट कर तापरे सेमी कॉलम दियो एवं क्राइटेरिया टू हिसाब से इठारे आकाश नाम रे थिबा समान आईडी इठारे गोटे आईडी को सिलेक्ट कर वन टू थ्री को जमती सिलेक्ट करा जाए तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपार यार गोटे वैल्यू आसला एवं तुम्हें डाटा देखिपार आकाश प्रथम नामटे जो रही तार आईडी समान एवं शेष आकाश थिबा आईडी समान अटे। तेणु यठार टोटल कॉलम रे थिबा दुईटी वैल्यू प्रथम एवं शेष वैल्यूर मिशाण फल यठार आसी जाइछि। से भली
जदि तुम्हें यठार तुम्हारा कर्सर को रखी डबल क्लिक कर तेबे अन्य नाम गुड़िकर इठार सम इफ्स फर्मूला व्यवहार हो तार भैल्यू यठार आसीज अरुण सूरज सचिन एवं अमित तुम्हें देखिपर ये सचिन केवल गोटे आईडी ही तार समान अटे तेणु तार जो गोटे भैल्यू रही ये आसी जापर भाव में तुम्हें सम इफ्स फर्मूला को व्यवहार करपर वर्तमान तुम्हें तुम्हारे डाटा रु काउंट किपर बाहर कर देखाओ जार आईडी एवं नाम समान अटे यहीपर काउंट किपर बाहर करा जाए जानवापी एही वीडियो को देख वर्तमान समान नाम एवं समान आईडी थिबा डाटा रो आमे काउंट बाहर करिबा एथिपाई दुईटी कंडीशन दे काउंट इफ्स फॉर्मूला को व्यवहार करिबा तेनु इठारे टाइप करो काउंट इफ्स जो भली वीडियो रे देखा जाय छी एबे इठारे फॉर्मूला को व्यवहार करिबा एथिपाई तुमे इठारे समान चिन्ह दियो टाइप करो काउंट इप्स जो भाई वीडियो देखा जापर ब्रैकेट को आरंभ करो एठारे रेंज वन रेंज वन रे नेम कलम रे थिबा डाटा गुड़ी को सिलेक्ट करो एवं रेंज टू हिसाब रे आईडी गुड़ी को सिलेक्ट करिबा तेणु प्रथमे रेंज वन हिसाब रे नेम कलम रे थिबा डाटा को सिलेक्ट करो तापर सेमी कलम दियो एवं क्राइटेरिया वन हिसाब रे तुम एठारे गोटे नाम को सिलेक्ट करो जो भाई इटारे आकाश को सिलेक्ट करा जाए तापरे सेमी कलन दियो एवं रेंज टू रेंज टू रे इटार आईडी कलम रे थिबा डाटा गुड़ी को सिलेक्ट करो तापरे सेमी कलन दियो एवं क्राइटेरिया टू हिसाब रे इटारे गोटे आईडी को सिलेक्ट करो जो भाई यठार वन टू थ्री को सिलेक्ट करा जाए छी तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखिपर यार भैल्यू आसला दुई कारण तुम्हें देखिपर तुम डाटा रे प्रथमे लिखाई आकाशर आईडी एवं शेष लिखाई आकाशर आईडी समान अटे तेणु दुईटी नाम एवं आईडी समान अटे तेणु यठार दुई आसला एवं यठार तुम कर्सर को रखी डबल क्लिक कर यहाँ अरुण सूरज सचिन एवं अमित एम काउंट यठार आसीज एवं यहाँ तुम्हें तुम डाटा चेक करपर भाव में तुम्हें काउंट इफ्स फर्मूला को व्यवहार करपर जेकोसी गोटे चित्र तैयारी कर एवं एथिरे फॉर्मेटिंग केमिति करिबो देखाओ आस वर्तमान यही वीडियो को देखिबा वर्तमान तुम्हारा स्प्रेडशीट फाइल ले कौन सी चित्र को तैयारी करिबा पई किंबा सेतिर फॉर्मेटिंग करिबा पई प्रथमे ड्राइंग टूल बार को जाओ एवं एठारु गोटे शेप को सिलेक्ट करो एवं तुम्हारा स्प्रेडशीट फाइल ले वीडियो देखाइते भली एबोली गोटे चित्र तैयारी करो वर्तमान एतिर फॉर्मेटिंग करिबा पई तुम्हें लाइन एंड फिलिंग टूल बार को जाओ एठार तुम्हें आउटलाइन थिकनेस को बढ़ाई पारिबो आउटलाइन कलर को तुम यठार चेंज कर पार जो भाई वीडियो रे देखा एवं जाइए कलर फिल करने तुम्हें कलर को सिलेक्ट करकोसी कलर को तुम यठार बाछी पार तुम इच्छा मुताबिक तुम्हें देखिपर
সেই কলর তোমার চিত্র মধ্যে ফিল হয়ে যাই। এইপরি ভাবে তুমি কোণী সেপ তৈরি করে পারিব এবং তার ফর্মাটিং মধ্যে করে পারিব। বর্তমান তুমি এই চিত্রকু রোটেট কেমিতি করিব দেখাও এবং কুহ কতটি মাধ্যমে এহাকু তুমি রোটেট করে পারিব। আস বর্তমান এই ভিডিওকু দেখিবা। বর্তমান ফ্লিপ অপশনর ব্যবহার করে চিত্রকু রোটেট করিবা পাই প্রথমে তুমি চিত্রটিকু সিলেক্ট কর, এপরে ক্লিক করি তাপরে তোমার কর্সরকু ফর্মাট মেনুকু নেই গোটে থর ক্লিক কর। এবে ফ্লিপ অপশনকু যাই ফ্লিপ ভর্টিকালি উপরে গোটে থর ক্লিক কর। তুমি দেখিপারিব তোমার চিত্রটি ভর্টিকালি ফ্লিপ হয়ে যাইছি অর্থাৎ রোটেট হয়ে যাইছি। সেইপরি পুনর্বার ফর্মাট মেনুকু যাও, তাপরে ফ্লিপ অপশনকু যাও, ফ্লিপ অবজেক্ট হরাইজন্টালি উপরে ক্লিক কর। তুমি দেখিপারিব তোমার চিত্রটি হরাইজন্টালি রোটেট হয়ে যাইছি। এইপরি তুমি ফ্লিপ অপশনর ব্যবহার করে পারিব। বর্তমান তুমি এই সমস্ত চিত্রগুলিকর গ্রুপ কিপরি তৈরি করিব দেখাও এবং কুহ এহা করিবা দ্বারা কোন হেলা, এই বিষয়ে অধিক শিখিবা পাই এই ভিডিওকু দেখ। বর্তমান গ্রুপ অপশনর ব্যবহার করিবা পাই প্রথমে তোমার কর্সরকু ড্রয়িং টুলবারকু আনি এঠারে ক্লিক কর এবং এঠারে গোটে চিত্র তৈরি কর যেভাবে ভিডিওরে দেখা যাইছি এবং এতে ফর্মাটিং করিবা পাই লাইন এন্ড ফিলিং টুলবারকু যাই এঠারে কলর চেঞ্জ করিবা পাই এটা তুমি ক্লিক করি এর কলরকু চেঞ্জ করি পারিব যেভাবে ভিডিওরে দেখা যাইছি। এবে যদি তুমি এই চিত্রকু সিলেক্ট করছো তুমি দেখিপারিব এ গোটিয়ে গোটে সিলেক্ট হেউছি, তেণু প্রথমে শিফট বটনকু দবাই রাখি এই দুইটি চিত্রকু সিলেক্ট কর, তাপরে ফর্মাট মেনুকু যাও। এবে এখানে গ্রুপ অপশনকু যাই গ্রুপ অপশন উপরে গোটিয়ে থর ক্লিক কর। এবে তুমি দেখিপারিব যে তুমি গোটিয়ে চিত্রকু সিলেক্ট করছো তবে দুইটি যাক চিত্র সিলেক্ট হেউছি এবং যদি তুমি এখন অন্য কোণী জায়গাকু নেউছ তবে দুইটি যাক চিত্র একা সহিত অন্য জায়গাকু যাউছি। এবে যদি তুমি এখন সিলেক্ট করছো এবং তুমি এর কলরকু চেঞ্জ করছো তবে তুমি দেখিপারিব কলর মধ্য সমান ভাবে চেঞ্জ হেউছি। সেইভাবে এখন আনগ্রুপ করিবা পাই তোমার কর্সরকু ফর্মাট মেনুকু নেই গোটিয়ে থর ক্লিক কর, তাপরে গ্রুপ অপশন উপরে গোটিয়ে থর ক্লিক কর, তাপরে এখানে আনগ্রুপ উপরে গোটিয়ে থর ক্লিক কর। এরপরে তুমি যদি গোটিয়ে চিত্রকু সিলেক্ট করছ তবে তুমি দেখিপারিব এ গোটিয়ে গোটিয়ে হয়ে সিলেক্ট হেউছি এবং যদি তুমি এখন ফর্মাটিং করিব তবে গোটিয়ে গোটিয়ে চিত্রে ফর্মাটিং হব। এইপরি ভাবে তুমি গ্রুপ অপশনর ব্যবহার করে পারিব। তাপরে তুমি তোমার ডাটার হেডিংকু কেমিতি বোল্ড ইটালিক এবং অন্ডরলাইন করিব দেখাও এবং সবগুড়িকর এলাইনমেন্ট সেন্টার এলাইনমেন্ট হওয়া দরকার। বর্তমান তোমার ডাটারে থিবা হেডিংগুড়িকর ফর্মাটিং করিবা পাই প্রথমে হেডিংগুড়িকু সিলেক্ট কর যেভাবে ভিডিওরে দেখা যাইছি, তাপরে ফর্মাটিং টুলবারকু যাও, এইখানে বোল্ড পাই অপশন থিবা বি আইকন উপরে গোটিয়ে থর ক্লিক কর, এদ্বারা টেক্সট গুড়িক বোল্ড হয়ে যাব এবং আই উপরে ক্লিক কর, এদ্বারা ইটালিক হয়ে যাব। সেইভাবে ইউ উপরে যদি ক্লিক করছ এ তলে অন্ডরলাইন আসিযিব। বর্তমান তুমি দেখিপারিব এই টেক্সট গুড়িক লেফট এলাইন হয়ে রয়েছে অর্থাৎ বাম পাখরে অছি, তেণু প্রথমে এখন সিলেক্ট কর, এখন সেন্টার অ্যালাইনমেন্ট করিবা পাই তোমার কর্সর কিংবা পয়েন্টরকু ফর্মাট মেনুকু নেই গোটিয়ে থর ক্লিক কর, তাপরে এইখানে অ্যালাইনমেন্ট অপশনকু যাও এবং সেন্টার উপরে গোটিয়ে থর ক্লিক কর। তুমি দেখিপারিব তোমার টেক্সট গুড়িক মঝিকু আসি যাইছি অর্থাৎ সেন্টার অ্যালাইনমেন্ট হয়ে যাইছি। এইপরি তুমি টেক্সট গুড়িকরে ফর্মাটিং করিপারিব যেভাবে তুমি ভিডিওরে দেখিপারুছ। বর্তমান তুমি তোমার ফাইলকু সেভ কর। বর্তমান আউ গোটিয়ে সিট নিও এবং কিছু ডাটা টাইপ কর, তাপরে
तुम्हें समस्ते गोटे कलम रे 1220 2233 20,000 322,000 329 33,231 वैल्यू को टाइप कर एवं कह कि केउ गुड़िक इवन वैल्यू अटे एवं तापरे आसो एही वीडियो को देखिबा। वर्तमान दिया जाइथिबा नंबर गुड़िक इवन कि नुहे बाहर करिबा पई प्रथमे तुम्हें एठारे सीट टू को क्लिक कर एवं एठारे टाइप कर नंबर जो भाई वीडियो देखाई एवं एठे टाइप कर तापरे परवर्ती कॉलम रे इवन टाइप कर एबे एठारे किछ नंबर टाइप कर जो भाई एठे टाइप कराई 1220 2233 2000 322 3239 एवं 3323 1 एबे इठारे आमे फॉर्मूला व्यवहार करिबा एथिपाई प्रथमे समान चिन्ह दियो तापरे टाइप करो इज इवन तापरे ब्रैकेट आरंभ करो तापरे इठारे वैल्यू को सिलेक्ट करो जेमले इठा 1220 को सिलेक्ट कराई छि तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गटे थरो एंटर बटन को दबाओ तुमे देखि परिबे इठे ट्रू आसिला कारण या इवन नंबर अटे एवं जदी इठारे तुमे तुमर कर्सर को रखी इठारे डबल क्लिक करछ किंबा तळ को टाणु छ तबे तुमे देखि परिबो अन्य नंबर गुडी कर मध्य इठारे वैल्यू आसी जाइ छि जे गुडी को ट्रू लेखा जाइ छि से गुडी को इवन नंबर अटे एवं अन्य गुडी को ऑड नंबर अटे। एही परि भाबरे तुमे इवन फार्मूला को व्यवहार करि परिबो। वर्तमान तुमे समस्ते 23, 54, 34, 33, 36, 88 रो एलसीएम एवं जीसीडी को बाहर करी देखाओ। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं एलसीएम एवं जीसीडी रो व्यवहार केमिति करा जाय सिखिबा। वर्तमान एलसीएम एवं जीसीडी फार्मूला को व्यवहार करिबा एथिपई तुम इठार प्रथमे टाइप कर जो भाई वीडियो देखा जाठार प्रथम टाइप कर नंबर एवं एठार किसी नंबर टाइप कर जो भाई टाइप कर 2353 4252 5634 टू थ्री एवं 76 तापरे 88 वर्तमान यही नंबर गुड़ी करो आमे एलसीएम एवं जीसीडी बाहर करिबा। प्रथमे इठार एलसीएम टाइप करो तापरे इठार फॉर्मूला पाई इठारे समान चिन्ह दियो तापर टाइप कर एलसीएम ब्रैकेट आरंभ कर एवं इठारे नंबर गुड़ी को सिलेक्ट कर जो नंबर गुड़ी को तुम्हें टाइप करिछ तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि पारिबो एही नंबर गुड़ी कर एलसीएम इठारे आसी जाइ छि। सेइ परि जीसीडी टाइप करो इठारे एवं ता पई इठारे हमें फॉर्मूला को व्यवहार करिबा
एथिपाय समान चिन्ह दियो, जी सी डी टाइप करो, तापर ब्रैकेट को आरंभ करो एवं नंबर गुड़ी को सिलेक्ट करो, तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि पारिबो एठारे जी सी डी वैल्यू आसी जाइछि जाकि 1 अटे। एही परि भाबरे तुम्हें एल सी एम एवं जी सी डी रो वैल्यू बाहर करि पारिबो। आजिर क्लास एठारे शेष हैला। तुम्हें समस्ते तुम्हारा फाइल को सेव करो एवं तुम्हारा कंप्यूटर को सठिक भाबरे बंद करो। आजिर क्लास रे तुम्हें गतकालीर क्लास रे जहाँ सब शिखिथिल तहार अभ्यास करिल एवं किछि फॉर्मूला गुड़िकर अभ्यास करिल, जेमिति कि सम इफ, सम इफ्स, काउंट इफ, काउंट इफ्स, एवरेज इफ, एवरेज इफ्स, टेक्स्ट, एलसीएम, जीसीडी, इज इवन, इज ऑड इत्यादि रो अभ्यास करिल। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।